गुड मॉर्निंग स्टूडेंट्स, आई वेलकम ऑल माई डियर स्टूडेंट्स इन द ऑनलाइन लेक्चर. सो स्टूडेंट्स, वी आर गोइंग टू स्टडी सब्जेक्ट इंग्लिश ऑफ स्टैंडर्ड फर्स्ट इन दिस टूडेज ऑनलाइन लेक्चर. सो आर यू ऑल रेडी फॉर लर्निंग आर सब्जेक्ट इंग्लिश? Myself, Miss Pooja, I am going to teach you the subject English of Standard First. Students, in our today's online lecture, we are going to study a new lesson. So, for that, I request all my dear students to open your English बाल भारती टेक्स्ट बुक, योर इंग्लिश नोटबुक, योर कंबाइंड बुक नंबर 2 एंड कैरी अ पेंसिल विथ यू. सो स्टूडेंट्स, गेट रेडी विथ योर इंग्लिश बाल भारती टेक्स्ट बुक. स्टूडेंट्स, हैव यू ऑल ओपन्ड योर इंग्लिश बाल भारती टेक्स्ट बुक? दिस इज a picture of your English Bal Bharati textbook. Let us have a look to the index. Student, this is called as the index inside the book. In every lecture, I discuss with you and then I start with the lesson. So, just have a look to your unit 4. Can you see your unit 4? Yes. In your unit 4, we have completed our poem number 1, an action song, our lesson number 2, Sunny and Minnie. And in our today's online lecture, we are going to study our lesson number 3, Good Habits. So, in Unit 4, our lesson's name is Good Habits. Lesson number 3, Chapter number 3, Good Habits. So, before starting our lesson, students, can you all tell me what is Good Habits? Let us have a look to the name before learning our today's lesson. Good means best. Yes or no, students? Yes. And what are the habits? Habits which we are used to and which we perform in our daily routine every day, that are habits. Yes or no? Yes. So, our lesson number 3 is good habits. So, students, can you all tell me some good habits? Yes. What are the basic good habits? Yes. We must respect our elders. We must respect our elders. We must help each other. And then we must wake early in the morning. We must pray to God. Yes or no? We must brush our teeth. We must get fresh. We must take a bath every day. There are many of the good habits. And then we must not use bad words to each other. We must help each other. We must keep our home neat and clean. So there are many of the good habits. The list of the good habits are very big. And you all know that what is good and what is bad. Yes or no, students? So in our today's lesson, we will discuss some good habits. बच्चों, आज के लेसन का नाम है लेसन नंबर 3, गुड हैबिट्स.
गुड हैबिट्स का मतलब है अच्छी आदतें। स्टूडेंट्स ओपन योर पेज नंबर 34 ऑफ योर इंग्लिश बाल भारती टेक्स्ट बुक। लेसन नंबर 3 गुड हैबिट्स। सो वी आर गोइंग टू लर्न दिस लेसन। आई एक्सप्लेन्ड यू जस्ट नाउ द मीनिंग ऑफ द लेसन गुड हैबिट्स अच्छी आदतें। सो स्टूडेंट्स टुडे वी आर गोइंग टू हैव अ लुक टू सम ऑफ द गुड हैबिट्स। यू कैन सी अ पिंक कलर बिग सर्कल, यस और नो? यस। एंड येलो कलर सर्कल इन द मिडल। नाउ वी आर गोइंग टू लर्न सम गुड हैबिट्स फ्रॉम दिस सर्कल। द फर्स्ट येलो कलर। नाउ आई फॉलो ऑल दीज थिंग्स एंड वॉट अबाउट यू? इट इज रिटन दैट सम ऑफ द गुड हैबिट्स आई फॉलो, वॉट अबाउट यू? सो लेट अस स्टार्ट आर टूडेज गुड हैबिट्स। क्वेश्चन नंबर 1 लुक लिसन रिपीट एंड फॉलो द गुड हैबिट्स। नाउ स्टूडेंट्स आई एम गोइंग टू एक्सप्लेन यू द गुड हैबिट्स। यू जस्ट हैव टू लुक एट द सर्कल एंड यू हैव टू लिसन टू द गुड हैबिट्स। द फर्स्ट वन इज वी आर गोइंग टू स्टार्ट क्लॉकवाइज एज द क्लॉक मूव्स फ्रॉम द टॉप। So, we will start from eat healthy and fresh food from the So, students, in the circle, let us discuss eat healthy and fresh food. Healthy and fresh. What do you mean by healthy? Healthy means students, you must eat good food. Like you must eat plenty of food which gives you proteins, vitamins, such as healthy foods are fruits, milk, vegetables, nuts, pulses. So these are the list of the healthy food. So you must eat healthy and fresh food. Fresh means you must always eat the food which is fresh and healthy for your body. So students, you can see the picture of the first good habit. Eat healthy and fresh food. You can see the picture of a boy. Yes or no? He is eating fruits, milk, salad, leafy vegetables. So these are the healthy food which you must eat. Healthy and fresh food. So you all also start eating healthy food as it is good for your body. Yes or no students? You must not eat the snacks or the fast food from outside. You must eat healthy food and fresh food like fruits, vegetables, milk, pulses, leafy vegetables and the homemade food which is good and healthy for your body. So students, have you all understood the first point? बच्चों हमारा फर्स्ट गुड हैबिट है ईट हेल्दी एंड फ्रेश फूड। इसका मतलब हमें हेल्दी यानि अच्छा खाना खाना चाहिए, फ्रेश यानि
हमें हेल्दी और ताज़ा खाना खाना चाहिए, जैसे कि फल, दूध, पल्सेस, हरी सब्जियाँ, जो हमारे बॉडी के लिए फ़ायदेमंद है। सेकेंड वन इज़ डोंट हार्म एनिमल्स। हार्म मीन्स वी शुड नॉट डू एनीथिंग टू एनिमल्स, वी शुड नॉट किल देम। हार्म मीन्स वी शुड नॉट ट्रबल और हार्म देम, वी शुड नॉट किल देम, वी शुड नॉट ट्रबल देम। सो as you all know, animals are also living things, yes or no? Yes, as we are humans, same animals are also a living creature, so we must not harm them. You can see in the picture, don't harm animals, not to harm them. As you all know in the picture, yes or no? Yes, you can see the animals in the picture. Don't harm animals. In the below picture, you can see a man with a gun who is shooting a deer. So it is wrong, students. We should not kill animals, we should not harm them. बच्चों, हमें जानवरों को नहीं मारना चाहिए और उन्हें नुकसान नहीं पहुंचाना चाहिए। जिस तरह से हम ह्यूमन बीइंग हैं, हम इंसान हैं, उसी तरीके से एनिमल्स में भी, एनिमल्स भी एक लिविंग क्रीचर है, तो उन्हें हमें नुकसान नहीं पहुंचाना चाहिए। द थर्ड वन इज बी क्लीन, नीट एंड टाइडी। द थर्ड गुड हैबिट इज बी क्लीन, neat and tidy. We must always be clean, neat and tidy, yes or no, students? Yes, in our previous online lecture we have studied from the lesson Sunny and Minnie, that Sunny in the last of the lesson he was clean, neat and tidy. So we must keep our body clean, neat and tidy. Be clean, neat and tidy. You can see the picture of a boy, how clean the boy is, yes or no? Yes, you can see in the picture the boy is wearing clean clothes and he is very clean. So we must keep our body clean, we must do our daily routine activity like taking a bath, combing hair, brushing teeth and eating breakfast and keeping ourselves clean. बच्चों, ये good habit है, be clean, neat and tidy. इसका मतलब हमें अपने आप को साफ सुथरा और अच्छे से सुरक्षित रखना है. Clean, neat and tidy. इसका मतलब हमें अपने बॉडी को साफ सुथरा रखना है. ये होती है गुड हैबिट स्टूडेंट, दिस इज अ गुड हैबिट. द नेक्स्ट वन इज, फोर्थ वन इज डोंट स्पिट एनीवेयर. स्पिट का मतलब है थूकना. स्पिट मींस थूकना. डोंट स्पिट एनीवेयर स्टूडेंट्स. As you all have seen in the public places, when we go outside from our home, we should not spit anywhere. We should only do it in our home, in our wash basin, and that also early in the morning when we clean our mouth. We should not spit on the road. We should not make it dirty. Don't spit anywhere. No spitting. You have seen in the picture, the boy is spitting and it is said that no spitting. Don't spit. It means don't spit anywhere. बच्चों, ये good habit में कहा है आपको यहाँ वहाँ कहीं पर भी road पर public places पे थूकना नहीं है.
ये गुड हैबिट नहीं होती, तो हमें नहीं थूकना चाहिए। स्टूडेंट्स, यू मस्ट नॉट स्पिट एनीवेयर ऑन द रोड, डोंट स्पिट एनीवेयर। द नेक्स्ट वन इज हेल्प ईच अदर मीन्स स्टूडेंट्स वी मस्ट ऑलवेज हेल्प ईच अदर। इफ एनी हेल्प इज रिक्वायर्ड वी मस्ट हेल्प ऑलवेज टू आवर फ्रेंड्स फैमिली मेम्बर्स एंड ऑल्सो द अननोन पर्सन। हेल्प ईच अदर, बच्चों हमें हमेशा हेल्प करनी चाहिए, चाहे वो हमारे फैमिली मेम्बर्स हो, फ्रेंड्स हो, या फिर कोई बाहर का व्यक्ति या इंसान हो, हमें हमेशा हेल्प करना चाहिए। आप देख सकते हो पिक्चर में छोटा बॉय किस तरीके से ओल्ड मैन की हेल्प कर रहा है उनको रोड क्रॉस कराने में। सो स्टूडेंट्स, यू मस्ट ऑलवेज हेल्प द नीडी पर्सन एंड ऑल्सो टू योर फैमिली मेम्बर, फ्रेंड्स, रिलेटिव्स और एनी पर्सन हु रिक्वायर हेल्प। तो आपको हमेशा जिस व्यक्ति को मदद की ज़रूरत होती है उसे आपको मदद करनी चाहिए। ये होती है गुड हैबिट। स्टूडेंट, दिस इज़ अ वेरी इम्पॉर्टेंट एंड बिगेस्ट गुड हैबिट टू हेल्प ईच अदर। द नेक्स्ट इज डोंट वेस्ट वाटर। वी मस्ट नॉट वेस्ट वाटर इवन इन आवर होम। इफ द यूज इज नॉट देयर वी मस्ट क्लोज आवर टैप, वी मस्ट नॉट कीप देम ओपन एज वाटर इज इम्पॉर्टेंट, सो वी मस्ट यूज इट वेरी केयरफुली। Please don't waste water. Don't waste water. You can see in the above picture how the man is wasting water. It is wrong, students. We must not waste water. You can see the picture. Tap is open and water is flowing. बच्चों आप देख सकते हो ऊपर के picture में कि वो man काम कर रहा है और tap यानि नल खुला है और पानी waste हो रहा है। हमें अपने घर पे भी वाटर वेस्ट नहीं करना चाहिए। अगर हमें उसकी ज़रूरत ना हो तो हमें टैप यानि नल बंद करने चाहिए। सो स्टूडेंट, दिस इज़ ऑल्सो अ गुड हैबिट दैट वी मस्ट नॉट वेस्ट वाटर एंड वी मस्ट यूज़ वाटर वेरी केयरफुली। यू कैन सी हियर इट इज़ रिटन डाउन, प्लीज़ डोंट वेस्ट वाटर, प्रोटेक्ट the environmental for our children because water is important. Put rubbish in the dustbin. Next good habit is put rubbish in the dustbin. You should put all the waste papers, garbage in the dustbin. You should not throw on the road or anywhere because if you are throwing it anywhere it can stink and also the germs will affect us. So you must put it in the dustbin after the use. Put rubbish in the dustbin. This is the next good habit. So you can see in the picture, above picture the boy is throwing in the dustbin and below picture a girl and boy are throwing the waste in the dustbin. We must not throw the garbage, the waste here and there as it will affect us, and also because of the garbage the germs can affect and it will also make our environment dirty and polluted. So we must put it in the dustbin after the use. Bachcho, हमें कूड़े कचरे को यहाँ वहाँ या वेस्ट पेपर हो, गार्बेज हो, कचरा हो, तो हमें यहाँ वहाँ नहीं फेंकना चाहिए। हमें उसको कूड़ेदान यानि डस्टबिन में सही जगह पर वापरने के बाद फेंकना चाहिए। हमें ध्यान देना है कि हम कचरा वेस्ट कूड़ेदान में उठाकर फेंके।
द नेक्स्ट गुड हैबिट इज डोंट वेस्ट द फूड. हमें खाना वेस्ट नहीं करना चाहिए. डोंट वेस्ट द फूड. स्टूडेंट्स डोंट वेस्ट द फूड. दिस इज वेरी इम्पॉर्टेंट. सो दिस इज अ वेरी इम्पॉर्टेंट गुड हैबिट दैट वी शुड नॉट वेस्ट द फूड. वी शुड टेक द फूड दैट वी आर रिक्वायर्ड. वी शुड नॉट टेक प्लेंटी ऑफ फूड इन आर प्लेट एंड वी शुड नॉट थ्रो इट इन द डस्टबिन. एज यू ऑल नो दैट वेस्टिंग फूड इज रॉन्ग. बच्चों हमें खाना वेस्ट नहीं करना चाहिए. आपको जितना खाना है आप उसके अनुसार ही आपको खाना लेना चाहिए. आपको थाली में का खाना फेंकना नहीं चाहिए. डोंट वेस्ट फूड. प्लीज हेल्प द पुअर पीपल. टेक ओनली एज मच एज यू नीड. सो स्टूडेंट्स हाउ मच फूड यू रिक्वायर्ड यू मस्ट टेक ओनली दैट मच फूड. यू कैन सी इन द बिलो पिक्चर दैट he is throwing all the food in the dustbin. This is wrong students. We must not waste food. So here we have completed our good habits. Question number 1. These all are the good habits that we have studied and we must follow them. Now I follow all these things and what about you? Bacho, humne sari good habit abhi humne padha. तो मैं फॉलो कर रही हूँ आज से. क्या आप करोगे? आई फॉलो ऑल दीज थिंग्स ऑल द गुड हैबिट्स एंड वॉट अबाउट यू? विल यू फॉलो? स्टूडेंट्स बच्चों क्या आप फॉलो करोगे? येस. आपका आंसर येस होना चाहिए क्योंकि हमें हमेशा गुड हैबिट्स फॉलो करनी चाहिए. वी मस्ट ऑलवेज फॉलो द गुड हैबिट्स. नाउ लेट अस सी क्वेश्चन नंबर 2. Put a tick for the good habits and wrong for the bad habits. बच्चों क्वेश्चन नंबर 2 में सेंटेंस दिया है. मैं पढ़कर बताऊंगी. आपके हाथ में आपको पेंसिल कैरी करना है. स्टूडेंट्स यू विल कैरी अ पेंसिल इन योर हैंड एंड आई विल रीड द सेंटेंस एंड यू विल पुट अ टिक मार्क इफ द सेंटेंस इज करेक्ट. इफ इट इज अ गुड हैबिट वी विल पुट अ टिक. And if it is a bad habit, we will put a wrong cross. बच्चों अगर good habit रहेगा तो हमें tick करना है. अगर bad habit रहेगा तो हमें pencil से wrong करना है. So students, let us see. Priya waste food. Is it a good habit or a bad habit? Priya waste food. Priya girl है जो कि फूड वेस्ट करती है यानी खाना वेस्ट करती है. तो ये बैड हैबिट है. इट इज़ रॉन्ग. सो पुट अ क्रॉस मार्क. रोहन क्लोजेस द टैप वाइल ब्रशिंग. रोहन टैप क्लोज करता है ब्रश करने के टाइम पे. टीथ ब्रश करने के टाइम रोहन टैप क्लोज करता है. गुड हैबिट है या बैड हैबिट है? इज इट अ गुड हैबिट और अ बैड हैबिट? It is a good habit. Rohan closes the tap while brushing. So put a tick mark. Minnie brings chips every day in her tiffin. Is it a good habit or a bad habit, student? Minnie is a girl and she brings chips. Chips is a junk food that is not a healthy food. So put a cross mark. Wrong. Then 4th one, Aman kicks his pet dog. Aman उसके animals को kick करता है. जो pet dog है उसे लात मारता है. तो ये good habit है या bad habit है? It is a bad habit, so put a cross mark. Wrong. And the last one, 5th one, Sohan takes care of his cat. Sohan is a boy and he takes care of his cat. Is it a good habit or a bad habit? It is a good habit as he takes care of his pet animal. So students, just check your answer
आई हैव डन इट फॉर यू. बच्चों आपके आंसर्स चेक करो. प्रिया वेस्ट फूड. फर्स्ट आंसर है रॉन्ग. इट इज़ रॉन्ग. सेकेंड वन रोहन क्लोजेज द टैप वाइल ब्रशिंग. इट इज करेक्ट. ये आंसर है करेक्ट. थर्ड वन मिनी ब्रिंग्स चिप्स एवरी डे इन हर टिफिन. इट इज अ रॉन्ग बिकॉज चिप्स इज नॉट हेल्दी. अमन किक्स इज पेट डॉग. अमन किक्स यानी अमन अपने पेट डॉग को कुत्ते को एनिमल को लात मार रहा है. ये रॉन्ग है. इट इज रॉन्ग. एंड द लास्ट वन इज सोहन टेक्स केयर ऑफ हिज कैट. करेक्ट राइट. सो डू इट विथ अ पेंसिल इन योर टेक्स्ट बुक. एंड दो स्टूडेंट्स आर नॉट हैविंग आई विल गिव द नोट्स यू आर सपोज टू राइट इन योर नोटबुक. दोज हु आर नॉट हैविंग द इंग्लिश टेक्स्ट बुक. पेज नंबर 34 इज कंप्लीटेड. कम टू पेज नंबर 35. ओपन पेज नंबर 35. क्वेश्चन नंबर 3 जंप इन एंड जंप आउट. स्टूडेंट दिस इज अ शॉर्ट एक्सरसाइज अ फिजिकल एक्सरसाइज अ गेम. सो आई एम गोइंग टू रीड एंड एक्सप्लेन यू एज इट इज नॉट पॉसिबल फॉर अस बट आई विल एक्सप्लेन यू. सो put a pencil in your textbook and just follow it. Children have to stand in a circle. They have to jump in if the teacher says a good habit and jump out if the teacher says a bad habit. बच्चों ये एक activity है. आप देख सकते हो आप सभी बच्चों को circle बना के खड़े रहना है और teacher जैसे आपको good habit बोलेगी आपको अंदर की तरफ जंप करना है और जैसे टीचर बैड बोलेगी बैड हैबिट वैसे आपको बाहर की तरफ जंप करना है. एक्सरसाइजिंग एवरी डे वेकिंग अप अर्ली इन द मॉर्निंग ईटिंग जंक फूड टीजिंग अदर्स. नाउ दीज ऑल आर द गुड एंड बैड हैबिट्स. फर्स्ट वन इज एक्सरसाइजिंग एवरी डे. हमें एक्सरसाइज करना चाहिए. It is a good habit. Waking up early in the morning. It is also a good habit. हमें जल्दी सुबह उठना चाहिए. Eating junk food. हमें बाहर का खाना चाहिए. ये bad habit है. Teasing others. हमें एक दूसरे को चिढ़ाना चाहिए. It is a bad habit. Going to school every day. It is a good habit. हमें school रोज जाना चाहिए. Eating vegetables and fruits. हमें रोज वेजिटेबल यानि सब्जी और फल खाने चाहिए. गुड हैबिट. बाइटिंग नेल्स. हमें नखून खाने चाहिए. इट इज़ अ बैड हैबिट. वाटरिंग प्लांट्स. हमें पौधों को पानी देना चाहिए झाड़ में. गुड हैबिट. कीपिंग आर रूम हाउस क्लासरूम क्लीन. हमें क्लासरूम रूम हाउस क्लीन रखना है. गुड हैबिट. ऑलवेज प्लेइंग गेम्स ऑन मोबाइल. हमें हमेशा मोबाइल पर गेम खेलना है. ये गुड हैबिट है कि बैड हैबिट है स्टूडेंट? यू ऑल से मी इज इट अ गुड और अ बैड हैबिट वी मस्ट प्ले मोबाइल वी मस्ट प्ले गेम्स ऑन मोबाइल. रॉन्ग. इट इज़ अ बैड हैबिट. यस ऑर नो? वी मस्ट नॉट प्ले गेम्स ऑन द मोबाइल. प्लेइंग आउटडोर गेम्स. हमें बाहर गेम्स खेलने चाहिए. गुड हैबिट. हेल्पिंग मदर इन हर वर्क. हमें अपने मम्मी की हेल्प करनी चाहिए काम में. इट इज़ अ गुड हैबिट. हेल्पिंग योर फ्रेंड्स. फ्रेंड्स को हेल्प करना चाहिए. गुड हैबिट. वॉशिंग योर हैंड्स. हाथ हमेशा हमें धोते रहना चाहिए. गुड हैबिट. फिनिशिंग योर टिफिन. हमें अपना टिफिन पूरा फिनिश करना चाहिए. गुड हैबिट. यूजिंग योर हैंकरचीफ. हमें जैसे छींक आती है तो हमें हैंकरचीफ यानि रुमाल का यूज़ करना चाहिए. गुड हैबिट. पिकिंग योर नोज. नोज हमें हाथ में लेना चाहिए उठाना चाहिए. रॉन्ग. इट इज़ अ वेरी बैड हैबिट एंड एक्सेट्रा. सो इट इज़ अ गेम. बच्चों अब ये गेम था जो मैंने गुड और बैड हैबिट आपको सारे पढ़ के बताए. अब अगर स्कूल होता तो हम ये गेम कंडक्ट कर सकते थे. इन योर पीटी लेक्चर वी वुड हैव कंडक्टेड बट एज यू ऑल नो
it is not possible. So just understand the difference of good habit and bad habit. Question number 4. Read and write the habits given below in your notebook. बच्चों question number 4, आपको ये सारे good habits आपके notebook में one time लिखना है. I am reading the good habits. First one is don't spit. हमें थूकना नहीं चाहिए. Second one, bath daily. We must take a bath daily. हमें रोज नहाना चाहिए. Third one, save trees. हमें झाड़ बचाने चाहिए, उन्हें काटना नहीं चाहिए. Fourth one, save water. We must save water. हमें पानी बचाना चाहिए. The next one is, fifth one is, eat healthy food. हमें अच्छा खाना खाना चाहिए जो कि हमारे बॉडी के लिए हेल्दी हो. Now sixth one, brush your teeth. हमें अपने टीथ को रोज डेली दिन में दो बार ब्रश करना चाहिए. द नेक्स्ट इज comb your hair. हमें हमारे बाल कोम करने चाहिए. प्ले आउटडोर गेम्स. हमें गेम्स बाहर खेलने चाहिए, घर के बाहर. द नेक्स्ट हेल्प योर फ्रेंड्स. हमें अपने फ्रेंड्स की हेल्प करनी चाहिए. एंड द लास्ट ईट ग्रीन लीफी वेजिटेबल्स. हमें हरे सब्जियां खाने चाहिए जैसे कि पालक, मेथी, स्पिनच, फेन्यूग्रीक, कोरिएंडर. दिस ऑल आर द ग्रीन लीफी वेजिटेबल्स विच आर गुड एंड हेल्दी फॉर आर बॉडी. सो स्टूडेंट्स, यू विल राइट ऑल दिस गुड हैबिट्स वन टाइम इन योर English notebook. And those students are not having the textbook, I will provide you the notes so that you can complete in your notebook. बच्चों जिनके पास textbook है वो textbook में से देख कर one time उन्हें notebook में लिखना है, और जिनके पास textbook नहीं है वो मैं उनको notes भेजूँगी. So students, here we completed our lesson. Our lesson number 3, Good Habits, is completed. Stay connected for the next online lecture. Thank you for watching today's online lecture.